के हो रहे हैं पेड़। क्यों ये खीरे के, ये लौकी है ना, बीच में 2 पेड़, ये 2 पेड़ लौकी के हैं। हाँ ये कद्दू के हैं, ये कद्दू हो रखे हैं, ये सब इनकी मेहनत का फल है। ये सौजने का पेड़ आ गया। इधर आओ, बहुत अच्छी आयुर्वेदिक दवाई है। खाने से बहुत फायदा होता है, जिसको अगर डायबिटीज़ वगैरह हो तो इसके उबाल कर खा लो, पानी पी लो इसका, तो डायबिटीज़ कम हो जाता है इससे, मतलब मिट ही जाता अगर रेगुलर करेंगे तो। इसके पत्ते बहुत काम के, और आँखों की रोशनी भी इससे अच्छी होती है। आँखें ख़राब हो जाती हैं जिनकी आँखों की रोशनी, तो इसके पानी रूटीन पीने से बहुत अच्छा होता है। आप भी गाइस ट्राई कीजिए। क्या देखो पूरा कड़वा है यार ये। बाकी अगले वीडियो में दिखाऊंगी।